बुद्धि रास सब गुण सदन रम मूक होय बाचालु पंगु चढ़ गिरवर गहन रम जासु कृपासु दयाल द्रबहु सगल कल मल दहन रम नील सरोरहु श्याम तरुण अरुण बारिज नयन रम करहु सुमम वर धाम सदा चीर सागर शयन रम कुंद इंदु समुदय उमा रमन करुणायन रम जाय दीन परुने करहु कृपा मर्दन मयन रम बंदहु गुरुपद कंज कृपा सिंधु नर रूप हरि रम महामोह तम पोंज जासु वचन रब कर निकर जड़ चेतन गुण दोष जड़ चेतन गुण दोष मैं विश्वकीन करतार संत हंस गुण गहई परिहर बारी विकार सियावल रामचंद्र शंकर हरि ओम। विधाता ने इस जड़ चेतन विश्व को गुण दोष में रचा है, किंतु संत रूपी हंस दोष रूपी जल को छोड़कर गुण रूपी दूध को ही ग्रहण करते हैं। दीन दयाल विरधि संभारी हरहु नाथ मम संकट भारी अशुभ विवेक जब देई विधाता तब तज दोष गुण ही मनुराता काल स्वभाव कर्म बरियाई भले प्रकृति बस चुकाई भलाई। विधाता जब इस प्रकार का हंस का सा विवेक देते हैं तब दोषों को छोड़कर मन गुणों में अनुरक्त होता है। काल स्वभाव और कर्म का प्रबलता से भले लोग साधु की माया के वश में होकर कभी कभी भलाई से चूक जाते हैं। जो सुधारी हर जन जमले ही दले दुखे दोष विमल जसो देही खलहु करही भल पाई सुसंगु मिटही न मलन स्वभाव अभंगु। भगवान के भक्त जैसे उस चूक को सुधार लेते हर दुख दोषों को मिटाकर निर्मल यश देते हैं, वैसे ही दुष्ट भी कभी कभी उत्तम संग पाकर भलाई करते, परंतु उनका कभी संग भंग न होने वाला मलिन स्वभाव नहीं मिटता। लखे सुबेश जगे वंचक जेऊ बेस प्रताप पूजी यही तीऊ ओघे रही अंत न हो ही निभाऊ काल ने में जम रावण राहू। जो वेशधारी ठग है उन्हें भी इच्छा साधु का सा वेश बनाए रख देखकर वेश के प्रताप से जगत पूजता है, परंतु एक न एक दिन वे चौड़े आ ही जाते हैं, अंत तक उनका कपट नहीं मिटने बता। जैसे काल ने रावण और राहु का काल हुआ किया कुबेश साधु सन्मानु जम जग जामयंतु जामुवंत हनुमान हानि को संग सुसंगति लाहू लोकहूँ वेद विदित सब काहू। बुरा वेश बना लेने पर साधु का सम्मान ही होता है, जैसे जगत में जामवंत और हनुमान जी का हुआ। बुरे संग से हानि और अच्छे संग से लाभ होता है। यह लोक और वेद में है और कभी और सभी लोग इनको जानते हैं। गगन चढ़ाई रज पावन प्रसंगा की चही मेला ही नीच जल संगा साधु असाधु सदन स्वकैसारी सुमेर ही रामो देहि गन गारी। पवन के संग से धूल आकाश पर चढ़ जाती है और वहीं नीचे की ओर बहने वाले जल के संग से कीचड़ में मिल जाती है। साधु के घर में तोता मैना राम राम सुमरते हैं और
असाधु के घर के तोता मैना गिन गिन कर गालियां देते हैं। धूम कुसंगति करेऊ होई, लख्यहूँ पुराण मंजुम से सोई। सुई जल अनल अनल संहाता, होई जलद जग जीवन दाता। कुसंग के कड़ धुआं कालिक कहलाता है, वही धुआं सुसंग से सुंदर स्याही होकर पुराण लिखने में काम आता है। और वही धुआं जल अग्नि और पवन के संग से बादल होकर जगत को जीवन देने वाला बन जाता है। ग्रस भेजस जल पवन पटै, पाई को जोग सुजोग। हो ही को वस्तु सुवस्तु जगह, लखई सुलक्षण लोग। सियावल रामचंद्र जी की जय। ग्रह असोधि जल वायु और वस्त्र ये सब भी कुसंग और सुसंग पाकर संसार में बुरे और भले पदार्थ हो जाते हैं। चतुर विचारशील पुरुष भी इस बात को जान पाते हैं। सम प्रकाश तम पाख्य दुई, नाम भेद विद कीन। शशि शोषक पोषक समुझ, जगय सब जस दीन। सियावल रामचंद्र जी की जय। महीने के दोनों पखवाड़े में उजियाला और अंधेरा समान ही रहता है, परंतु विधाता के इनके नाम से भेद कर दिया है। एक का नाम शुक्ल और दूसरे का नाम कृष्ण रख दिया है। एक को चंद्रमा का बढ़ाने वाला, दूसरे को उसका घटाने वाला समझकर जगत में एक को सुयश और दूसरे को अपयश दे दिया है। जड़ चेतन जग जीव जत, सकल राम मैं जानी। बंद्यहु सबके पद कमल, सदा जोर जुग पान। सियावल रामचंद्र जुग जय। जगत में जितने जड़ और चेतन जीव हैं, सबको राम मैं जानकर मैं उन सबके रचन कमलों की सदा दोनों हाथ जोड़कर वंदना करता हूँ। देव धनुज नर नाग खग, प्रेत पितर गंधर्व। बंदो किन्नर रजनी चर, कृपा करहूँ अब सर्व। सियावल रामचंद्र की जय। देवता दैत्य मनुष्य नाग पक्षी प्रेत पितर गंधर्व किन्नर और निशाचर सबको मैं प्रणाम करता हूँ। अब सब मुझ पर कृपा कीजिए। दीन दयाल विरधि संभारी, हरहु ना तो मम संकट भारी। आकर 4,84,000 जाति जीव चल जल थल नवभाषी। राम श्री राम मैं सब जगो जानी, करहूँ प्रणाम जोर जुग पानी। 84 लाख योनियों में 4 प्रकार के स्वयजन, अंधज उद्धज जरायुज जीव जल पृथ्वी और आकाश में रहते हैं। उन सब से भरे हुए सारे जगत को श्री राम मैं जान कर मैं दोनों हाथ जोड़कर प्रणाम करता हूँ। जानी कृपा कर किंकर मोहूं, सबे मिले करहूँ क्षण छल छोहूं। निज बुद्धि बल भरोस मोहि नाही, ताते विनय करहूँ सबे पाई। मुझको अपना दास जानकर कृपा की खान आप सब लोग मिलकर छल छोड़कर कृपा कीजिए। मुझे अपने बुद्धि बल का भरोसा नहीं है, इसलिए मैं सबसे विनती करता हूँ। करन चाहूँ रघुपति गुण गाहा, लग लघुमति मोर चरण अवगाहा। सूझ नये क्यों गो पाऊ, मन मत रंग मनोरथ राऊ। मैं रघुनाथ जी के गुणों का वर्णन करना चाहता हूँ, परंतु मेरी बुद्धि छोटी है और श्री राम जी का चरित्र अथाह है। इसके लिए मुझे उपाय का एक भी अंग अर्थात कुछ लेस मात्र भी उपाय नहीं सूझता। मेरे मनोबुद्धि कंगाल है, किंतु मनोरथ राजा है। मत अति नीच रुचि आछी, चहूँ अमेऊ जग जुरई न छाछी।
क्षमहि सज्जन मोर डठाई, सुनी हही बाल बचन मन लाई। मेरी बुद्धि तो अत्यंत नीची है और चाहे बड़ी ऊंची है, चाहे तो अमृत पाने की है, पर जगत में जुड़ती छाछ भी नहीं। सज्जन मेरी डिठाई को क्षमा करेंगे और मेरे वाल वचनों को मन लगा कर पूर्वक सुनेंगे। जो बालक कहा तो तरी बात, सुनहि मुदत मन पितु अरु माता। हंसी यही कोर कुटल कुबेचारी, जे पर दूषण भूषण धारी। जैसे बालक जब तोतले वचन बोलते हैं और उनके माता पिता उन्हें संप्रसन्न मन से सुनते हैं, किंतु क्रूर कुटिल और बुरे विचार वाले लोग जो दूसरे को दोषों को ही भूषण रूप से धारण किए रहते हैं, अर्थात जिन्हें पराये दोषी प्यारे लगते हैं, हंसेंगे। निचकम्बित कहीं लागे ननी का सरस अथवायत फीका, जे पर भनत सुनय हर साही, जे तेवर पुरुष बहुत जग नाही। रसीली हो या अत्यंत फीकी, अपनी कविता किसी अच्छी नहीं लगती, किंतु जो दूसरे की रचना को सुनकर हर्षित होते हैं, ऐसे उत्तम पुरुष जगत में बहुत नहीं है। जग बहु नर सर सम भाई, जो निज बाढ़े बढ़ाई जल पाई। सज्जन सकृत सिंधु सम कोई, देख पूर्व दो बाढ़ी जोई। हे भाई, जगत में तालाबों और नदियों के समान मनुष्य ही अधिक हैं, जो जल पाकर अपनी ही बाढ़ से बढ़ते हैं, अर्थात अपनी ही उन्नति से उत्पन्न प्रसन्न होते हैं। समुद्र सा तो कोई एक विरला ही सज्जन होता, जो चंद्रमा को पूर्ण देकर दूसरों को उत्कर्ष देकर उमड़ पड़ता है। भाग्य छोटी अभिलाष बड़, करो एक विश्वास, पई है सुख सुने सुजन सब। खल करिए उपहास, सियावल रामचंद्र जो की जय। मेरा भाग छोटा है और इच्छा बहुत बड़ी है, परंतु मुझे एक विश्वास है कि इसे सुनकर सज्जन सभी सुख पावेंगे और दुष्ट हंसी उड़ावेंगे। दीन दयाल विरज संभारी, हरऊ नाथ मम संकट भारी। खल परिहास होए हित मोरा, काक कहीं कल कंठ कठोरा। हंसियं बकबा दादुर चात कहीं, हंसियं मलन खल बेमल बत कहीं। किंतु दुष्टों को हंसने से मेरा हित होगा। मधुर कंठ वाली कोयल को कौवे तो कठोर ही क्या कहा करते हैं, जैसे बगुले हंस को और मेढक पपीहे को हंसते, वैसे ही मन वाले दुष्ट निर्मल वाणी को हंसते हैं। कबत रस किन राम पद नेहू, तिन कह सुखद हास रस येहू। भाषा भनत भोर मत मोरी, हंसबे जोग हंसे नहीं खोरी। जो न तो कविता के रसक और न ही जिनका श्री रामचंद्र जी के चरणों में प्रेम है, उनके लिए ही है कविता सुगध हास रस का काम देगी। प्रथम तो यह भाषा की रचना है, दूसरे मेरी बुद्धि भोली है, इसे हंसने के योगी ने है, हंसने में कोई दोष नहीं होता। प्रभु पद पीत न समुझियनी कीत, नहीं कथा सुन लगही फीकी। हरिहर पद रत मत न कुतर की, तिन कहूँ मधुर कथा रघुवर की। जिन्हें न तो प्रभु के चरणों में प्रेम है और न अच्छी समझ ही है, उनको यह कथा सुनने में फीकी लगेगी। जिनकी श्री हरि भगवान विष्णु श्री हर भगवान शिव के चरणों में प्रीति है और जिनकी बुद्धि को तर्क करने वाली नहीं है, जो श्री हरि हर में भेद की है ऊंच नीच की कल्पना नहीं करते, उन्हें श्री रघुनाथ जी की यह कथा मीठी लगेगी। राम भगत भूषण जी जानी, सुन ही सुजान सराही सुबानी। कवि न हो नहीं वचन प्रवीणु, सकल कला सब विद्याहीनु।
सज्जन गण इस कथा को अपने जी में श्री रामचंद्र जी की भक्ति से भूषित जानकर सुंदर वाणी से सराय न करते हुए सुनेंगे। मैं न तो कवि हूँ ना वाक्य रचना में कुशल हूँ, मैं तो सब कलाओं तथा सब विद्या में विद्यासी रहता हूँ। रात अलंकृति नाना छंद प्रबंध अनेक विधाना भाव भेद रस भेद अपारा कविद दोष गुण कवित दोष गुण विविध प्रकार रात अलंकृति नाना छंद प्रबंध अनेक विधाना भाव भेद रस भेद अपारा कवित दोष गुण विविध प्रकार। नाना प्रकार के अक्षर अर्थ और अलंकार अनेक प्रकार की छंद रचना भावों रसों के अपार भेद और कविता की भांति भांति गुण दोष होते हैं। कवि के विवेक एक नहीं में मोरे सत्य कहूँ लिखे कागज कोरे। इसमें काव्य संबंधी एक भी बात का ज्ञान मुझ में नहीं है। मैं कोरे कागज पर लिखकर शपथपूर्वक सत्य सत्य कहता हूँ। भनित मोर सब गुण रहित विश्व विदित गुण एक, तो विचार सुनी हरि सुमति इनके विमल विवेक सियावल रामचंद्र की जय। जय जय उमापति महादेव जू की जय। जय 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 पावन सुत हनुमान जू की जय। जय गुरु राधा कृष्ण जू की जय। जय जय गुरुदेव महाराज की जय। जय बागेश्वर वाले गुरुदेव महाराज की जय। जय श्री राम जय राम जय जय राम, श्री राम जय राम जय जय राम। नमस्कार दोस्तों, आज का प्रसंग यहीं पर समाप्त। अगला कल श्री रामचंद्र मानस का सोपान